अरे मम्मी, आलू का हार्वेस्टिंग होने लगा क्या आपके हाँ गार्डन ये में? देखो, इस बार आलू एकदम लाल लाल, देखो ये लाल लाल निकल रहा है, कितने हरे, एकदम इतना सुंदर सुंदर लाल लाल निकल रहा है। इधर ये कितना भूत, निकल जाएगा? अरे बहुत निकलेगा, अभी तो शुरू किया है ना, अभी स्टार्ट किए इसको, इतने वाले में कम से कम 5 किलो तो निकलेगा ही। तब इसका आलू का पराठा बनेगा? बिल्कुल, आलू का भी पराठा बनेगा, भूज के भी इसको अच्छा लगता है। अच्छा, आग में अच्छे से बुझाएगा ना, जो आग हाँ हाँ, जला करके गोहरी वाले आग में ना, हाँ, हाँ उसी उसमें में, ज्यादा मजा आता उसी है। में, हाँ लकड़ी वाले आग में। आलू के पराठे से अच्छा है कि बाटी चोखा में खूब बढ़िया उसी बिल्कुल, देखो भूज एकदम के रेड, और खूब बढ़िया उसी का। कितना लाल, हाँ, एकदम एकदम लाल, देखो बहुत अच्छा लग रहा है। इतना निकला है अभी, एकदम बहुत खुशी हो रही ये है। देखो इतना निकला।